अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हमजा मुनीर चैनल। आज स्ट्रेंजर भी है और बाकी दुनिया में है और स्ट्रेंजर सबको गुस्सा करी जा रहा है, पता नहीं क्यों। पोलार्ड, मोटी दम, स्ट्रेंजर क्यों शोर कर रहा है बंदर? क्या हुआ? क्यों शोर कर रहे हो? शोर क्यों कर रहे हो? शोर क्यों कर रहे थे? इतना गुस्सा? इतना गुस्सा? लकी आज लकी आप कहाँ थे कल? कल आप थे नहीं, कहीं गायब थे। कहाँ थे? ये आपस में क्या गुफ्तगू कर रही? गोश्त खाओ ना, उसको क्यों खा रही है? फिर चल पड़ी है। बोला ब्लैक स्पॉट आपको किसने मारा? पीछे से बाल सारे उठे हुए। आ जाओ। ये भी आज तो डर रहे होंगे, उधर काम हो रहा है। मोटी तुम को पीछे पीछे नहीं जा सकता। मोटी तुम भागना ना भागना ना। हेलो आज इधर आओ। मोटी तुम कितनी गंदा अपने आप को किया हुआ यार। मोटी तुम so much dirty you are. So much dirty you are. हो गई, कहाँ जा रही है? बोला मम्मी जबरदस्ती लड़ना कराना है। घोड़ा ना उसको क्यों मार रही हो? मतलब सारी दुनिया में अकेला रहना जरूरी होता है आपको? कोई बंदे का पुत्र नजदीक आए, बस आप हो सिर्फ। सिर्फ अकेली रहना चाहती हो? सिर्फ आपको लाड हो और किसी को लाड हो ही ना? यही बात है। घोड़ा टाइप मम्मी बनी हुई हो। किसी और बंदे को लाड ना करूँ मैं, देखना बस यही काम था। अब किधर जूंगा मेरे आसपास? ब्लैकी को मोटी तुम मारने लगी है। लो मुँह धोने लगी है। वो है लाइट शेड। आज वो नहीं आया, नहीं आया। ये लो जिसका जिक्र किया था वो आ गया। ओ आगे सेट रोनी आ गया। रोनी कहाँ जा रहे हो? नहीं मारता कोई भी यार, नहीं मारता। मेरे नीचे ना घुसो। चलो खा लो, ये खा लो, खा लो खा लो। आस पास के गाँव रखें तो बैठा रहता है, वरना उठ के भाग जाता है। खा लो खा लो। वो रखना बड़ा जरूरी है इसके अंदर, जैसे पाँव भांगो भाग जाएगा। इधर ही कहीं नहीं क्या
पाँव के अंदर घुस गया, ये देखिए क्या तो शक पड़ना शुरू हो गया कि पाँव उठा देते हैं, हो गया कैसे पेरेंट्स क्या मोटी तुम यू वांट टू कम हियर, आ जाओ आ जाओ मोटी तुम, कल्लू कल्लू से अंधेरे में नजर ही नहीं आ रहा। चल थोड़ी सी लाइट बढ़ाता हूँ उसके लिए, आ रहा है कल्लू। चलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियोस को वॉच करें जब भी टाइम मिले, शेयर करें अपने दोस्तों फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ जो भी जानने वाले हैं, चैनल को प्रमोट करें प्लीज़। सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड hit the bell icon so that you can get the notification for all new videos, and promote this channel, watch videos, share videos with everyone, and support Hamza Munir to promote his channel. That's why he's sitting there. So that's it for today. See you tomorrow. Take care and bye bye.